हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम करेंगे बर्ड्स नेम। सबसे पहला आता है, सारे बच्चे मेरे पीछे बोलेंगे। क्रो, स्पैरो, आउल, पैरट, पिजन, वल्चर, फ्लामिंगो, ईगल, नाइटिंगल, ऑस्ट्रिच, पीकॉक। चलो एक बार फिर करते हैं। लेट स्टार्ट। क्रो, स्पैरो, आउल, पिजन, वल्चर, पैरेट, ईगल, नाइटिंगल, फ्लामिंगो, ऑस्ट्रिच, पीकॉक। वेरी गुड। आज तो आपने बर्ड्स नेम सीख लिए। ठीक है, बाय बाय।